तो ये है ऑस्कर का एलईडी टीवी। तो इसको क्या प्रॉब्लम है, आइए देखते हैं। तो मैं पहले इसका पावर दूंगा। देखिए पावर मेरा देना हो गया है। उसके बाद एलईडी आ गया है। देखिए ब्लू कर रहा है एलईडी। उसके बाद देखिए पिक्चर आ गया है, इसका लोगो। तो हम ये भी कनेक्शन देंगे, ठीक है। तो ये है वीडियो और ये है ऑडियो, ठीक है। मैंने दे दिया है, पिक्चर आ गया है लेकिन साउंड नहीं है। तो इसको हम बैक कवर को ओपन करके देखते हैं क्या फॉल्ट है, ठीक है। तो मैं इसको ऑफ कर दूंगी। देखिए ऑफ कर दिया है। उसके बाद नाट खोल के आप लोगों को दिखाऊंगी। स्क्रू खोलना हो गया है। उसके बाद इसको हम सीधा करेंगे। देखिए सीधा कर लिया हूँ। उसके बाद ये सामने वाला फ्रंट को ओपन करूँगी। उसके बाद इस पैनल को ओपन करूँगी, ठीक है। पैनल हमारा ओपन हो गया है। उसके बाद इस सर्किट को हम खोलूँगी। तो हम फर्स्ट टाइम स्पीकर को चेंज करेंगे। देखते हैं चेक करके देखती हूँ स्पीकर सही है क्या नहीं, ठीक है। तो देखिए ये है मीटर को आप देखिए। ये है हमारा स्पीकर, देखिए। तो बाप ये स्पीकर लाइन को मैं खोल देती हूँ। खोल दिया है हम। अब देखिए स्पीकर को, देखिए बीप आवाज आ रहा है सेट करने से, देखिए, ठीक है। उसके बाद हम स्पीकर को चेक करके देखते हैं। देखिए कोई कुछ आवाज, कुछ रीडिंग नहीं आ रहा है। स्पीकर काट गया है, इसका कॉइल काट गया है। उसके बाद और एक के मैं देखता हूँ। देखिए और एक, इसको देखिए, ठीक है। देखिए बीप आवाज आ रहा है, देखिए इसमें नहीं है। तो स्पीकर, दोनों स्पीकर को हम चेंज करके देखते हैं, ठीक है। तो ये दोनों स्पीकर मैं लगाऊंगा। छोटा है, बहुत छोटा है, लेकिन चल जाएगा। मेरा पास नहीं है अभी, देखते रहिए। मैं इसको कैसे सोल्डरिंग करती हूँ। খুলে দাও, এটা লাগিয়ে দাও। देखिए उसके बाद सोल्डरिंग करूँगी इस साइड। देखिए देखिए मेरा इस साइड सोल्डरिंग हो गया है। अब इस स्पीकर को मैं हटा दूंगी, ठीक है। और दूसरे वाला तो हम खोल लेते हैं।
है। मैं रंग दे दूंगी। चलो मैं इसको सोल्डरिंग अच्छे से कर लूँगी। ठीक है, इसके बाद जो वायर कनेक्शन हमारा कनेक्शन हो गया है, मैं सेट कर दूंगी। इस साइड से मैंने कर लिया है, देखिए मैं हटा दूंगी। उसके बाद सॉकेट को, ऑडियो सॉकेट को मैं लगा लूँगी। देखिए ऑडियो सॉकेट को मैं लगा लूँगी। हो गया हमारा ऑडियो सॉकेट लगाना। उसके बाद इसको मैं फिर से सेट कर दूँगी। सेटिंग, इसके बाद स्क्रू को मैं लगा लूँगी। देखिए हो गया हमारा। उसके बाद धीरे धीरे देखते हैं, धीरे धीरे आ गया है रेडी। डिस्प्ले भी आ गया है। ये भी कनेक्शन करके देखते हैं। तो नहीं देखिए, ये है वीडियो और ये है ऑडियो। देखिए आ गया साउंड, ठीक है। ओके देखिए इसका, ठीक है। अगर आपके अच्छे लगे तो लाइक शेयर, हाँ सब्सक्राइब जरूर करना मेरे वीडियो सबसे आगे पाने के लिए। ओके, थैंक यू।